अस्सलामुअलैकुम यार। वालेकुम अस्सलाम, क्या हाल हाँ है? यार, नया फोन। एक्सक्यूज मी, नॉट नया फ़ोन, आईफोन 13 प्रो मैक्स 512 GB। एक्सक्यूज मी। जब से आपने आईफोन 13 लिया आप कैसा फील कर रही हैं? वीडियोग्राफर आ गया। आई कांट टेल यू, आई हैव नो वर्ड्स। You are in air? मतलब मैंने लग रहा है कि दुनिया जहाँ की हर चीज़ मैंने मिल गई है। किसी से बात करने को दिल नहीं कर रहा, अपने अपने नहीं लग रहे, जिनसे मोहब्बत थी उनसे नफरतें हो गई हैं, बस ए हो गए थे मैं हूँ, बस दैट्स इट। मतलब क्यों इतनी मोहब्बत आज? और मुझे पता चला है कि वाकई में लोगों की कदर, कहते हैं लोगों की चीज़ों की कदर नहीं होती, लोगों की कदर होती है। लेकिन इस चीज़ को हासिल करने के बाद मुझे अंदाज़ा हुआ है कि लोगों की कोई कदर नहीं है ना? ठीक है। एक मिनट। अच्छा कैसे एंड्रॉइड मर्दाली। एंड्रॉइड से आईफोन पे आके कैसा लगा? मेरे एहसास, जज्बात, फीलिंग्स, ईच एंड एवरीथिंग टू बी चेंज्ड। समझ नहीं आ रहा, मतलब मैंने पूरे ऑफिस में जब से फ़ोन लिया है मैंने किसी की शक्ल नहीं देखी। मुझे पता नहीं मैं ऑफिस में हूँ, मैं हवाओं में हूँ, मैं उड़ रही हूँ। टाइम जल्दी गुजर रहा है। आपके हाथ में फ़ोन हो, लोग आपको देखते हैं या फ़ोन को देखते हैं? आप बताएं। फोन को। नहीं सीरियसली मुझे देखते हैं, वैसे फ़ोन कम देखते हैं। मुझे दिखाना पड़ता है अस्सलाम वालेकुम, अस्सलाम वालेकुम, अस्सलाम वालेकुम करना पड़ता है। वैसे थोड़ा सा मोबाइल दूर रखें तो नाक बड़ा आता है इस वजह से। तो ये 13 आपने लिए कितने का लिया? एक्सक्यूज मी, 13 नहीं, 13 प्रो मैक्स 512 GB गोल्डन कलर। अच्छा गोल्ड प्राइस कितने का लिया? गिफ्ट। कुछ बातें जो है वो सिगराज में रखी जाती हैं। अच्छा पीटी अप्रूव है? GPT अप्रूव्ड। आपको पता है कितने का पीटी अप्रूव होता है? कितने का होता है? 40,000 का। मेरा तरा ना कटो, अप्रूव्ड है। अच्छा और दूसरा ये बताएं कि ये आप ऐसे रख के क्या शो करना चाह रही हैं 13 को? मेरे को 10 कैमरे ने। अच्छा आप लोगों को दिखाना चाहें कि यार मेरे पास 13 प्रो है, उसके लिए क्या अब करेंगे? ये तो मेरा राइट है कम से कम। इतना पैसा लगाने के बाद भी शौकिया ना मारूं। मरा वैसे कैसा लग रहा है? आईफोन 13 प्रो। आप बहुत सवालात करते हैं, खैर मुझे जाने दें, बाय। ओके हाँ मुझे नहीं उसने शुआइला नया फोन लिया, ठीक है ना? अस्सलामुअलैकुम कह रहा है। आईफोन लिया, ठीक है आप ना? नेशनल शौकी मारनी है बस। ठीक है ठीक है, मैं सलाम दूंगा बस। ओके। रेडी 1 2 3 की आ जाए। अस्सलामुअलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल चाल है? ठीक है। I'm good, और अल्लाह का शुक्र। ये क्या शौक कर रही हो आप? नहीं ये गलत कर रहा है वैसे।